transport assistance through the direct benefit transfer, which is a part and parcel of the PM Kaushal Vikas Yojana 4.0, the flagship scheme of Ministry of Skill Development and Entrepreneurship. A critical element of this initiative is to focus on the measurable outcome. We will closely monitor the enrollment, the participants' feedback, the forward linkage which can be provided to these participants through the support of the district authorities, and allow them to make informed choices and improvement in helping us refine the program and also to scale it up to the other districts, because presently, as I elaborated, we are starting in 27 pilot districts. Taking their feedback and also collaborating with the district authorities for forward linkage, and also maybe collaborate with the bank officials nearby and generate that credit linkage if required for the entrepreneurship initiative. Sir, as we talk today, after the inaugural session, we have around 3 hours of workshop wherein we will be having detailed points which will come from Gyanesh ji for Women and Child Development, what is this project all about. We also have a team from NSDC and team from SIDH, which is the digital platform, digital portal of Ministry of Skill Development and Entrepreneurship, and CDPOs present here will be exposed on the how do you run the skilling cycle on the digital platform. We also have representation from the Sector Skill Council to give a brief on self-defense module and also on the POSH Act. So in अर्थात नारी सशक्तिकरण ही किसी समाज को शक्तिशाली बना सकता है। नारी शक्ति का सामाजिक और आर्थिक विकास में महत्वपूर्ण योगदान होता है। कोई भी समाज या देश नारी शक्ति के लिए अवसर पैदा करके ही प्रगति कर सकता है। आज देश की बेटियां अपने कौशल के द्वारा अनेक क्षेत्रों में आगे बढ़कर भारत का सफल नेतृत्व कर रही है। भारत के युवाओं को कौशल एवं उद्यमशीलता की भावना से सशक्त बनाने के लिए वर्ष 2014 में कौशल विकास और उद्यमशीलता मंत्रालय की स्थापना की गई। इसी के साथ भारत में कौशल विकास की दिशा में एक नए युग की शुरुआत हुई, जिसका उद्देश्य भारत को विश्व की कौशल राजधानी बनाना है। हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी की दूरदर्शिता को ध्यान में रखते हुए कौशल विकास और उद्यमशीलता मंत्रालय तथा महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने एक एमओयू के तहत पूरे देश में बालिकाओं को नॉन ट्रेडिशनल जॉब रोल्स में स्किल करने हेतु एक स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम की परिकल्पना की है। इस प्रोग्राम के द्वारा वर्क फोर्स में हमारी बेटियों की भागीदारी बढ़ाकर उन्हें सशक्त बनाया जा सकेगा। एसडीई सोनल मिश्रा जी, इस प्रोग्राम की प्रसारकर्ता ज्ञानेश जी, मेरे कोलीग मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट के एडिशनल सेक्रेटरी नीता अग्रवाल जी, और मेरे स्किल से और मिनिस्ट्री ऑफ यूसीडी से जो कोलीग्स और आदरणीय पार्टिसिपेंट्स, सीडीपीओज, डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम प्रोजेक्ट ऑफिसर्स, डिप्टी डायरेक्टर्स और ऑनलाइन जुड़े हुए सारे पार्टिसिपेंट्स, थैंक यू सो मच टू डब्ल्यूसीडी एज वेल टू मिनिस्ट्री ऑफ स्किल डेवलपमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशिप फॉर ऑर्गेनाइजिंग दिस वर्कशॉप। एज सोनल वाज सेइंग, यू नो, इन 2022 वी डिड दिस एमओयू, वी आर नाउ यू नो गोइंग टू इम्प्लीमेंट इट, इट्स बीन सम टाइम। So the whole idea is that from 14 to 18, the adolescent girls in some areas of our country, some selected districts of our country, they need supplementary nutrition, they need supplementary skilling capability also. So we have a program called Scheme for Adolescent Girls. This is run in 280 districts, 218 jilon mein chalta hai. All of the Northeast India and 110 odd जो हमारे aspirational districts हैं, so it is in 280 districts. Out of them, 27 जिले, 27 districts हमने identify किए हैं। Initial phase, जो pilot phase है, इसमें हम ये training करवाएंगे on a pilot basis, और इसको
जो पायलट सक्सेसफुल रहेगा तो सारे जिलों में रेप्लिकेट करेंगे स्किल एज वेल एज द स्किल. हम जो करने जा रहे हैं उसके बारे में सोनल मिश्रा जी ने आपको बताया और अनिल मलिक साहब ने भी इसके बारे में आपको पूरी जानकारी दी है. मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगा कि ये अनिल जी के और ज्ञानेश जी के आने के बाद ये जो हमने एमओयू किया हुआ था उस पर हमने काम करना शुरू किया है और आज जो ये हमारे आज ओरिएंटेशन सेशन जो CDPOs का हो रहा है उससे हमें अभूतपूर्व तरीके से स्किलिंग को रूरल एरियाज में ले जाने में हमें आसानी होगी. जैसा मैं अनिल जी को कह रहा था कि अगर देश में अगर हमें हमारी सोशल इकोनॉमिक इंडेक्स अगर हमें बढ़ानी है तो सबसे ग्रासरूट लेवल पे जो आंगनवाड़ी वर्कर हैं ANMs हैं और हमारी जो आशा वर्कर हैं और स्कूल हैं जब तक उनका संगम नहीं होगा तब तक इस देश में कोई भी विकास संभव नहीं. और उस वजह से अगर देखा जाए तो WCD का जो इंटरवेंशन की प्रेजेंस हर एक गांव हर एक मोहल्ले में उनका उपयोग करते हुए हम कैसे हमारे एडोलेसेंट गर्ल्स को हम स्किलिंग करा के उनको वर्क में काम के ऊपर लेके आ सकें ताकि हमारी एजेंडा बढ़ सके और उनका योगदान हमारे देश की इकोनॉमी में परिलक्षित हो और उनकी शेयर एजेंडा की शेयर हमारी बढ़े. इससे महत्वपूर्ण और पुण्य वाला काम मुझे नहीं लगता है कि और कोई हो सकता है देश में. इसके लिए मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ सोनल जी का और ज्ञानेश जी का और हमारी जो ज्योतिका जी डिप्टी सेक्रेटरी हैं कि आप सब लोगों ने मिलकर इस स्कीम की संरचना की है और हमारे निजबर्ड और आई जो भी हमारे साथ इसके बारे में बनेंगे. मैं पहले रूरल डेवलपमेंट में काम कर चुका हूँ और मुझे पता है कि जो आधारभूत देश की जो डेवलपमेंट जो होगा इन्हीं WCD हेल्थ एजुकेशन रूरल डेवलपमेंट से ही होगा. और इसमें अगर हम जब हम ये हमारा सौभाग्य है कि हम WCD के साथ जुड़कर गांव में सुदूर इलाकों में महिलाओं के उत्थान के लिए महिलाओं के कौशल विकास के लिए महिलाओं की लाइवलीहुड के लिए हम काम कर पाएंगे. इसके बारे में अनिल मलिक जी और पूरे मिनिस्ट्री का मैं आभार व्यक्त करना चाहूँगा कि उन्होंने अपने साथ काम करने के लिए हमें सक्षम समझा और हमारे साथ मिलकर स्किल डेवलपमेंट एंटरप्रेन्योरशिप में हम काम करना हमको संभव हो पाया. हम सरकार की कोई भी नीति देखें चाहे उसमें महिलाओं को हमेशा आगे रखा गया है और इसके बारे में भाषण देना आसान है पर सही मायने में अपने कमर की पेटी को टाइट करते हुए काम हम कैसे कर पाए इस प्रोजेक्ट के माध्यम से हम लोग सीख पाएंगे. मुझे लगता है कि इस ओरिएंटेशन के बाद जिसमें आपको स्किल में क्या क्या चीज़ें उपलब्ध हैं स्किल और डिजिटल हब में क्या होता है एंटरप्रेन्योरशिप क्या होगी आप क्या क्या कर सकते हैं ये जो सारे जो ज्ञान आपको अगर बताए जाएंगे तो आपके माध्यम से हमें जरूर लगता है कि हम और भी महिलाओं के साथ एडोलेसेंट गर्ल्स एंड वीमेन के साथ हम आगे बढ़ पाएंगे. और जैसा सोना जी ने कहा अनिल मलिक जी साहब ने भी कहा साथ ही साथ महिलाओं को लड़कियों को उनके पोषण के बारे में उनकी सुरक्षा के बारे में उनके स्वास्थ्य के बारे में भी अगर हम सारी इस तरह की स्कीम लगी हुई अगर उसको हम एडोलेसेंट गर्ल पर हम केंद्रित करते हुए स्किलिंग के साथ सारी चीज़ों को लेकर आए तो अवश्य हम एक ऐसी पीढ़ी तैयार कर पाएंगे जो स्वस्थ होगी कौशल युक्त होगी अपने पैर पर खड़ी रहेगी और देश की इकोनॉमी में अपना योगदान दे पाएगी. और ये मेरे हिसाब से एक बहुत ही अच्छा काम होगा और आई विश ऑल द बेस्ट लक टू दिस स्कीम. और आज हमारे इस सभांगन में जो लोग हमारे CDPO मित्रगण आए हुए हैं मैं आपको भी ये बताना चाहूँगा कि आप एक बहुत ही महत्वपूर्ण काम देश के विकास के लिए आप करते रहे हैं और आपका योगदान हर जगह परिलक्षित होता है. और जब हम CDPO के माध्यम से
और ANM के माध्यम से जो प्रेग्नेंट वुमेन की फर्स्ट ANC से लेते हुए उनके डिलीवरी होते हुए आंगनवाड़ी क्रेश में उनको पढ़ा के ले जाएंगे, तभी जाके हमारे स्किल डेवलपमेंट हो पाए, तभी बच्चों की कॉग्निटिव डेवलपमेंट होती है। तो आपका रोल कौशल विकास के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और लॉन्ग टर्म के लिए तो बहुत ही बहुत आवश्यक है, ताकि हम हमारी महिलाएं, हमारे आने वाली संतति जो स्वस्थ हो और उनको पौष्टिक आहार मिले, ताकि उनकी कॉग्निटिव डेवलपमेंट हो सके, ताकि आने वाले भविष्य में जो तरह तरह की स्किल जो होंगे वो उसका उसको सीख पाएंगे और अपना कार्य संभालन कर पाएंगे। अतः अंत में मैं इस कार्यक्रम में आप सबको पुनः स्वागत करते हुए और हमारी मुझे पूरी आशा है कि हम इस कार्यक्रम को आगे मुकाम तक पहुंचा पाएंगे और इसमें आप सबका सहयोग बहुत अपेक्षित रहेगा। हमने MOU के माध्यम से क्या स्किल करेगा, स्किल डेवलपमेंट करेगा और क्या WCD और CDP यूज करेंगे, ये भी हमने स्पष्ट किया हुआ है। पहली बार इस लेवल पे WCD के माध्यम से उनके बीच का इस्तेमाल करते हुए हम स्किल डेवलपमेंट करने का सौभाग्य हमें मिला है, इससे हम बहुत गौरवान्वित महसूस करते हैं और हम पूरी कोशिश करेंगे कि इस स्कीम को हम सक्सेस कर पाएं। बहुत बहुत धन्यवाद। And Ministry of Women and Child Development, I would like to thank everybody present here, starting from Secretary MSDE and Secretary MWCD, who have inspired us with their words today. They have put the whole lifestyle ecosystem of women in perspective and how it is important for this event and for the women development.